Power Play School. Hello dear students, I think everyone is fine. Dear students, आज हम पढ़ेंगे लॉन्ग साउंड ऑफ आई के बारे में. ओके, इससे पहले हमने शॉर्ट साउंड ऑफ आई किया हुआ है. अगर आपने वो मेरी वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो प्लीज़ देख लीजिएगा. आज हम पढ़ेंगे लॉन्ग साउंड ऑफ आई के बारे में. तो चलो फिर आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं. Subscribe our channel and click bell icon for new updates. देखिए, लॉन्ग साउंड ऑफ आई क्या होता है. आई, इसका रियल साउंड ही होता है. ओके, क्या होता है आई. जैसे कि क आई ट, काइट. अब आप बोलोगे कि मैम ई का साउंड तो आपने स्पीक ही नहीं किया इसमें. हाँ जी, ई इसमें साइलेंट है. जब क्या होता है, जिस स्पेलिंग में ई आई, तब क्या होता है आई का लॉन्ग साउंड स्पीक किया जाता है. ओके, अगर देखो के आई टी होता तो हम क्या स्पीक करते इसको, क ई ट, किट, किट स्पीक करते. अब स्पेलिंग के पीछे क्या है, ई है. इसको क्या स्पीक करेंगे हम, क आई. इसका कंप्लीट साउंड, लॉन्ग साउंड, यानी जो इसका रियल साउंड होता है वो स्पीक करेंगे. ओके, काइट. किसकी वजह से, ई, लास्ट में ई होने की वजह से हम इसका लॉन्ग साउंड स्पीक कर रहे हैं. ओके, वरना हम क्या रीड करते हैं इसको, क ई ट, किट, है ना. अब हम क्या स्पीक करें इसको, काइट. किसकी वजह से, क्योंकि लास्ट में क्या है, ई. बट ई का कोई साउंड नहीं आता है इसमें. इसको कंप्लीट कर देता है, आई के साउंड को ये कंप्लीट कर देता है. ओके, क आई ट, काइट. ऐसे ही नेक्स्ट पढ़ते हैं आई. अब सी का साउंड हम क नहीं रीड करेंगे, क्योंकि क्या है, आगे क्या है, वोवल. ई आया ना, वोवल. सी के आफ्टर क्या है, ई. इसका क्या साउंड स्पीक करेंगे हम, आई. क्या साउंड स्पीक करेंगे, ओके. किसकी वजह से, वोवल आने की वजह से. आफ्टर सी क्या है, वोवल है, इसलिए हम सी का साउंड क्या स्पीक करेंगे, आई. आइस, क्या है ये, आइस. ओके, नेक्स्ट देखो, साउंड ऑफ बी क्या होता है, वेरी गुड. क्या होता है, ब आई क, बाइक. क्या है ये, बाइक. ओके, आपने मेरे साथ रीड करते रहना है. साउंड ऑफ बी क्या है, ब आई ट, बाइट. क्या है ये, बाइट. ओके, साउंड ऑफ एफ क्या है, टेल मी फास्ट. वेरी गुड. क्या है, आई न, फाइन. क्या है ये, फाइन. साउंड ऑफ एच, ह आई ड, हाइड. क्या है, हाइड. साउंड ऑफ डी क्या होता है, वेरी गुड. क्या होता है, ड आई डाइन. क्या है ये, डाइन. ओके, ये क्या है, अब देखो इसमें क्या है, वाई का साउंड कहेगा, आई. वाई, क्या स्पीक करेंगे इसको हम, वाई. ओके, नेक्स्ट क्या है, ड्र आई, ड्राई. ओके, क्या है, ड्राई. साउंड ऑफ डब्ल्यू क्या है, वो आई प, वाइप. क्या है ये, वाइप. साउंड ऑफ एल क्या है, ल आई लाइन. क्या है, लाइन. इसमें देखो साउंड ऑफ एल क्या होगा, ल आई ट, लाइट. इसमें जी और एच का साउंड नहीं आया. आई के आफ्टर अगर किसी भी स्पेलिंग में जी एच आता है तो उसका बिल्कुल हल्का सा साउंड आता है. ओके, जैसे कि आइट, इसमें बिल्कुल हल्का सा होता है जिससे हमें नहीं पता चलता. ओके, क्योंकि ज़्यादा डार्क साउंड नहीं होता है, बिल्कुल लाइट सा साउंड होता है. इसलिए आप सोचो कि साइलेंट है. आई के आफ्टर कोई भी स्पेलिंग में अगर जी एच आए तो आई का साउंड क्या स्पीक करना, अपने आई ही स्पीक करना. ओके, ल आई ट, लाइट. ओके, राइट करते टाइम आपने जी एच जरूर लगाना है.
इन स्पेलिंग्स को थोड़ा लर्न कर लेना, ओके। नेक्स्ट क्या है, साउंड ऑफ एम, आई ल, माइल, क्या है, माइल। साउंड ऑफ एल क्या होता है, वेरी गुड, क्या होता है, ल, आई, लाइन, क्या है, लाइन, ओके। साउंड ऑफ एच क्या है, ह, आई, वो, हाइव, क्या है ये, हाइव, ओके। चलो अब थोड़ा सा वर्क भी करते हैं, लॉन्ग साउंड ऑफ आईपी, ओके। सर्कल द पिक्चर्स विद लॉन्ग वोवल आई साउंड नेम्स। हमें उन पिक्चर्स पे सर्कल करना है जिनमें लॉन्ग साउंड ऑफ आई आता हो, ओके, स्पीक करने पे। चलो स्पीक करके देखते हैं। मैंने यहाँ पे स्पेलिंग्स भी राइट कर रखी है, ओके। ये क्या है, पिक्चर देख के आप बता सकते हो ना क्या है ये, टाई, क्या है, टाई। अब टाई में कौन सा साउंड आ रहा है, वेरी गुड, कौन सा साउंड आ रहा है, लॉन्ग साउंड, आई आ रहा है ना, टाई, ओके। तो इस पे हम क्या करेंगे, अच्छे से सर्कल करेंगे। नेक्स्ट देखो क्या है ये, क्या राइट किया हुआ है, वेरी गुड, क्या है, नाइन, न, आइन। अब इसमें कौन सा साउंड आ रहा है, किसका साउंड आ रहा है, लॉन्ग साउंड ऑफ आई, वेरी गुड, ना, इन, क्या है ये, नाइन, ओके। इस तरह से हमें सर्कल करना है। नेक्स्ट क्या कर रहा है ये बॉय, वीप, क्या कर रहा है, वीप। अब वीप में कौन सा साउंड आ रहा है, वो, ई, लॉन्ग साउंड ऑफ ई आ रहा है, देखो डबल ई है ना स्पेलिंग में, तो ये हमें तो आई का साउंड चाहिए, लॉन्ग साउंड ऑफ आई, तो इस पे हम सर्कल नहीं करेंगे। नेक्स्ट क्या है ये पिक्चर में, क्या है, टेल मी, डाई, यस, क्या है, डाई, ड, आई, डाई। अब डाई में बताओ कौन सा साउंड आ रहा है, यस, कौन सा साउंड आ रहा है, लॉन्ग साउंड ऑफ आई। तो क्या हमें इस पिक्चर पे सर्कल करना चाहिए, यस, ऑफ कोर्स हमें इस पे सर्कल करना चाहिए, क्योंकि हमें किस पे सर्कल करना है, लॉन्ग वोवल आई साउंड पे। इसमें लॉन्ग साउंड ऑफ आई आ रहा है, डाई, तो इस पे हम सर्कल करेंगे। वाओ, क्या है ये, डाई, ओके। नेक्स्ट देखो क्या है ये, हाउस फ्लाई, क्या है, हाउस फ्लाई। अब हाउस फ्लाई, फ्लाई में कौन सा साउंड आ रहा है, लॉन्ग साउंड ऑफ आई, फ्लाई, हाउस फ्लाई, ओके। इस पिक्चर पे भी हम सर्कल करेंगे। नेक्स्ट पिक्चर में क्या है ये, क्या है ये, लाइन, क्या है, लाइन। लाइन में कौन सा साउंड आ रहा है, लॉन्ग साउंड ऑफ आई, आइन, लाइन। इस पिक्चर पे भी हम क्या करेंगे, सर्कल करेंगे, ओके। क्या है ये, लाइन। तो आज का वर्क हुआ हमारा कंप्लीट। अरे वाओ, इजी था ना, लॉन्ग साउंड ऑफ आई, ओके। तो आपने थोड़ा इन्हें राइट करके भी देखना है और अच्छे से रीड भी करना है, प्रैक्टिस करनी है, तभी आपको लॉन्ग साउंड ऑफ आई अच्छे से आ पाएगा, ठीक है। आई होप आपको अच्छे से समझ आया हो। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए लेके आऊंगी लॉन्ग साउंड ऑफ आई पे वर्कशीट, ओके। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, बाय बाय। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.